हेलो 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 दोस्तों, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। जी मैं अभी निकल चुका हूँ। तो मैं कल माइक ख़रीदा था, तो माइक का प्रॉब्लम आ रहा है कुछ, मतलब नॉइज़ी साउंड आ रहा है एक तो मेरा तो टाइप सी का फ़ोन है, इसलिए प्रॉब्लम ये हुआ है कि डायरेक्ट माइक फिट नहीं हुआ है, तो मुझे कनेक्टर लगाना पड़ा है टाइप सी टू 3.5 mm जैक। तो वो कनेक्टर लगाने के बाद थोड़ा साउंड आ रहा है माइक में, लेकिन ऐसे जब मैं नॉर्मल एंड्रॉयड फ़ोन में यूज़ कर रहा हूँ डायरेक्ट 3.5 mm जैक दे के, तब ये साउंड नहीं आ रहा है एक्चुअली। इसलिए मैं अभी जा रहा हूँ और जहाँ से मैं कनेक्टर लिया था वहाँ पर दिखाने। अभी वो लोग मानेंगे तो नहीं, लेकिन फिर भी ट्राई करते हो, नहीं तो दूसरा कनेक्टर फिर खरीदना पड़ेगा। सुबह से मैं निकल नहीं पाया हूँ एक्चुअली, इतना बारिश। अभी कुछ ही देर पहले बारिश स्टॉप हुआ, तो अभी निकला हूँ मैं। अभी तो गया था वेदर पूरा ठंडा है आज, गर्मी तो बिल्कुल भी नहीं है। वैसे आप लोग बताना कि साउंड कैसा आ रहा है। मैं खरीद तो लूँगा नया माइक, लेकिन फिर भी आपसे पूछ रहा हूँ। तो दुकानदार क्या बोलता है उसको। एक्चुअली मैंने कॉल किया था, वो बोला था कि कनेक्टर तो आप ट्राई करके ले गए हैं, लेकिन वहाँ पर एक्चुअली इतना नॉइस था दुकान में, तो मुझे ये विंड ब्लास्ट जो ऐसे ही, मतलब नॉर्मल अगर मैं माइक कनेक्ट करके रख दूँ तो भी विंड ब्लास्ट आ रहा है, विंड नॉइज़ आ रहा है। तो वो मेरे को बोला कि आप तो चेक करके ले गए, सब ठीक था। तो बातों से तो लग नहीं रहा है कि वो चेंज करेगा अभी, लेकिन फिर भी ट्राई करते हैं।
मुझे आज वो जावा का सर्विस सेंटर भी जाना था मेरा स्पीडोमीटर के वजह से। ये जो स्पीडोमीटर है मतलब अपने आप ही वो धूप में पड़ने से क्रैक हो चुका है। धूप में रखा हुआ था, बहुत कड़ा धूप था, तो उसका ऊपर का जो प्लास्टिक है, ग्लास है, कुछ भी है व्हाटएवर, तो क्रैक हो गया। तो मेरा तो वारंटी में ही था, इसलिए वो लोग बोला कि नया चेंज करके फिर देगा मेरे को। मतलब वारंटी में तो कोई कॉस्ट लगता नहीं है। तो वहाँ पर जाने का बात था, लेकिन आज जाना नहीं हुआ बारिश की वजह से। तो अभी मैं कॉल किया था, लेकिन बोला कि अभी आने से नहीं होगा, अभी बंद हो जाएगा थोड़ी देर बाद। अब मेरे को यहाँ से जाने में करीब 1 घंटे तो लग ही जाता है। तो अभी कल तो नहीं होगा, सैटरडे को वो लोग बोला है आने के लिए सुबह 10-11 बजे। थार देखने के चक्कर में अभी मैं घुस जाता। और मैं अभी ब्लॉग को अपना यहीं पर एंड करता हूँ, क्योंकि अभी मैं दुकान में जाऊँगा, फिर आप लोग को अगले ब्लॉग में बताऊँगा क्या हुआ नहीं हुआ। ठीक है, ओके, तो भाई तब तक के लिए